लायर बर्ड एक ऐसी बर्ड है जो किसी भी चीज़ की आवाज़ सेम टू सेम निकाल सकती है। अभी आप एग्जाम्पल के लिए इस वीडियो को देखो। क्या आपको पता है कि शूबिल एक ऐसी बर्ड है जिसकी वॉइस ऐसी है कि मानो कोई गन से शूट कर रहा हो। अभी आप लून बर्ड की वॉइस को सुनो। और अभी आप व्हाइट बेल बर्ड की वॉइस को सुनो।